ਕਿੱਥੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿੱਧਰ ਰੋਪੜ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰੁਝਾਨ ਗਿਆ। ਸੋ टॉप ते दा पुराना पुल है, जिहड़ा पुराना पुल पहले होना चाहिए सैट, उहदे करके लोकां दे व्यापार नूं बड़ी दिक्कत आई हुई है। देखो जी, असीं तां कहिंदे आ वी बंदा कोई भी जित्ते काम करना चाहिए, गरीबां दे हक च होने चाहिए। कुर्सियां लैके बह जांदे फिर कोई भी नहीं पुछदा, फिर कोई नहीं पुछदा। ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਬੋਲਦੇ ਹਨ, ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਬੋਲਦੇ ਸੁਣੇ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਜਿੱਦਣ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ ਦੂਏ ਤੇ ਬੋਲਿੰਗ ਜੱਟ ਬਣੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ। ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ। ਜੇ ਹੁਣ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦੇ 8000 'ਚ ਕਿਆ ਖਾਊਂਗਾ ਜੀ? 8000 ਦੇਖੋ ਬਿੱਲ ਵੀ ਆ, ਪਾਣੀ ਵੀ ਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਖਰਚਾ ਆ। सत श्री अकाल, तुसीं देख रहे हो स्काई न्यूज़ पंजाब ते मैं हाँ साहिल, ते स्वागत है तुहाडा साडे खास प्रोग्राम जिसका नाम है हाल हल्के दा। अते अज असीं पहुंचे हाँ पंजाब दे विधानसभा हलका रूपनगर च। रूपनगर दे शहर रोपड़ तो असी लोकां तो जानांगे कि इस बार इन्हां दे हलके दा हाल की है, लोकां दा रुझान किस वल नूं है, किहड़े उम्मीदवार नूं या किस पार्टी नूं लोग समझ रहे ने, सोच रहे ने, या फिर उन्हां दी उम्मीद की कहिंदी है कि किहड़ा उम्मीदवार सत्ता सांभ के रूपनगर दी या रोपड़ दी जिम्मेवारी सांभेगा, की मुसीबतां ने जिन्हां दे रोपड़ दे लोग रोज़ सामना करते ने, अते लोग की चाहते ने ते किन्नी छेती उन्नी मुसीबत का हल चाहते ने, इस इन्हां सब बारे असीं गल करांगे साडे खास प्रोग्राम जिसका नाम है हाल हल्के दा। आओ चलिए करिए रोपड़ दे लोकां नाल गल। मौजूद हाँ असीं पंजाब दे विधानसभा हलका रोपड़ दे विच। सो इत्थों लोकां तों जानण दी कोशिश करांगे कि किधर रोपड़ दे लोकां दा रुझान गया। सो सत श्री अकाल भाजी, की हाल चाल जी? सीगा भी जी, ठीक है भी जी, वधिया जी। की नाम जी अपना? रजत लांबा। रजत जी लांबा साहब, की समझदे हो ऐतकी जे रोपड़ हल्के की मैं गल करा, लोगों का रुझान किधर नूं लिया, लोगों ने किधर नूं तुहानूं लगता है कि साथ दिता हो सकता, क्योंकि हाले तक कोई ऐसा रुझान या कोई पोल तो आया नहीं, रिजल्ट 10 मार्च नूं आना है, तो की समझदे हो? ਭਾਜੀ ਰੁਝਾਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਂਗਰਸੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛੋਗੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵਰਿੰਦਰ ਢਿੱਲੋਂ ਜਿੱਤੇ ਹੋਇਆ, ਜੇ ਅਕਾਲੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋਗੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡੇ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਜਿੱਤੇ ਹੋਏ ਆ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਹੋਗੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਝਾੜੂ ਵਾਲਾ ਸੀਟ ਕੱਟ ਗਿਆ। ਇਸ ਵਾਰ ਲਾਟਰੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਸੀਟ ਕੱਟ ਸਕਦਾ ਬੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਕਨਫਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕਹਿ ਦੋਗੇ ਕਿ ਆਹ ਬੰਦਾ ਬਈ ਸੀਟ ਕੱਟ ਗਿਆ, ਨਹੀਂ ਕਨਫਰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਜ ਦੇ। ਅਤੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਸਮਾਂ ਦੇਖ ਕੇ, ਜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਪੁਰਾਣਾ ਸਮਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕੁਛ ਹੈ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਕਿਧਰ ਨੂੰ ਜਾ ਸਕਦੀ? ਵੋਟਰ ਇਸ ਵਾਰ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਈ ਨਾ ਸੱਚਾਈ ਬੋਲਦਾ ਨਾ ਕਲੀਅਰ ਦੱਸਦਾ। ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਕਾਲੀਆਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਕਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਆਇਆ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ। ਰੋਪੜ ਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਹੈਗੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਰੋਪੜ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਰਟੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਆਵੇ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਚਾਹੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆਵੇ, ਭਾਜਪਾ ਆਵੇ, ਕਾਂਗਰਸ ਆਵੇ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਆਵੇ, ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਆਵੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਮੁੱਦਾ ਇਸ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਪੜ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਟੌਪ ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ? ਭਾਈ ਟੌਪ ਤੇ ਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਪੁੱਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਪੁੱਲ ਪਹਿਲੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੈੱਟ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਪਾਰ ਨੂੰ ਬੜੀ ਦਿੱਕਤ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਨੂੰ ਬੜੀ ਦਿੱਕਤ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੇਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਦੀ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਨਵਾਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਿਰ ਉਹੀ ਇੱਕ ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਰੋਪੜ ਦੀ, ਮੇਨ ਇਸ ਟਾਈਮ ਰੋਪੜ ਦੀ ਬਹੁਤ ਮੇਨ ਦਿੱਕਤ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਮੁੱਢਲੇ ਤੌਰ ਤੇ। ਹਾਂ, ਮੁੱਢਲੇ ਤੌਰ ਤੇ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਸਰਾ ਉੱਧਰ ਨਵਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਪੁੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇੱਧਰ ਹੋਰ ਹਾਈਵੇ ਵੱਧ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਇੱਕ ਸਿੰਗਲ ਪੁੱਲ ਸੀਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਜਬ ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪੈ ਗਿਆ, ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਰੋਪੜ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਮਾਤਾ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮਾਤਾ, ਬੋਲੋ। ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਮਾਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਐਤਕੀ ਰੋਪੜ ਹਲਕੇ 'ਚ ਕੌਣ ਜਿੱਤ ਸਕਦਾ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿੱਤੂ, ਲੈ ਕੋਈ ਉਮੀਦ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਕੁਰਸੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ, ਫਿਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ। ਬਈ ਇਹ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਆਵੇ ਅਸੀਂ ਤਾਬੇਦਾਰ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਵੋਟ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੋਟ ਪਾਤੀ, ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕੁਛ ਮਿਲੇ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਆਉਣ ਕਰਕੇ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੇਰਾ ਮਕਾਨ ਹੈ ਇੱਕ, ਮੈਨੂੰ 8 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦੀ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਜਿਸਟਰੀ ਹੈ, ਬਹੂ ਨੇ ਧੱਕਾ ਕਰਕੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ ਵਾ, ਉਹ ਛੱਡਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਵਿਧਵਾ ਧੀ ਵੀ, 72 ਸਾਲ ਦੀ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ?
सो थोड़े हिसाब न की लगता है, क्योंकि देखो हर पार्टी के उम्मीदवार थोड़े को आए होंगे, हर किसी ने वादे किए होंगे, जिहड़ी मुसीबत तुसी दस रहे हो तुसी उन्हां दा भी जिक्र तो कितना कितना जरूर किया होगा, कोई तुहानू वादे भी किए गए होंगे जी आऊंगे वह सीट पर तो ही कुछ करूंगे, बिना तो सीट पर जब सीट मिलूंगी ना तो ही करने, ठीक है ना। बाकी ये तो असं तो कहें भी कोई भी आवे लेकिन है काम करे, ठीक है ठीक है ना। लगता केड़ा काम इदा दा हैगा, जे मैं तुहाडे हलका इहदे रोपड़ दी गल करां, रोपड़ दे विच तुहानूं की लगदा केड़ा काम अजिहा है जो कि पहल दे आधार ते होना चाहिए? सड़कां देख लो टुटियां भज्जियां, होर तुसीं देख लो रोपड़ दे विच दवाई नहीं मिलदी बीमारां नूं, मैं सच्ची गल कहिंदी आं, धक्के खाने पैंदे आ, तीन तीन बारी बना दिए उधरों, अगर दवाई लिख दें तो बाहर तो अंदरों दवाई दूए पासे नहीं दें। सेहत सहूलत दा घाटा इत्थे कुछ नहीं है जी, हार्ट की दवाई है नहीं है जी, बाहर ले लो, हुण गरीब आदमी कितों लावां, ठीक है ना। बई जे तुसी साते मंगदे भी कुर्सी दो सानूं, असी देती कुर्सी, हुण तुसी साडा भी कुछ देख लो, ठीक है। गरीब बंदे है, सानूं तो इनकम नहीं है, असी इन्नी उम्र दे है, सानूं क्या चाहिए, दो रोटियां गोली चाहिए है, जो सानूं वह भी ना मिली उतों हॉस्पिटल तो क्या फायदा। सो रोपड़ हल्के जा सी, सो सर की नाम जी थोड़ा? ओम प्रकाश। ओम प्रकाश जी की लगता है ऐतकी रोपड़ हल्के की मैं गल करा थोड़े, की लगता है कि ऐतकी वोटा किधर नू गईयां होणगीयां, रोपड़ हल्के दे लोकां ने किहदा साथ दिता होएगा, कम्मां कारां नू देखदे होए, वादे नू देखदे होए, किहदा साथ दिता होएगा? सब खिचड़ी बनेगा, कोई नहीं पता चलता, कुछ नहीं पता चलता, खिचड़ी है, खिचड़ी है। क्यों खिचड़ी का? तो एक तरफा नहीं लगता, ऐसे ज्यादा आम आदमी पार्टी का लगता है, उसके बाद बस मतलब सब बराबर ही लगता लगभग, कांटे की टक्कर वाला काम। हाँ जी, कांटे की टक्कर, कोई पता नहीं कौन आ जाए। अच्छा, अगर कोई भी आ गया तो उससे आप क्या उम्मीद रखते हो? सर उम्मीद क्या रखें, उम्मीद तो पहले अपना कोटा पूरा करना है लोग, फिर उसके बाद ठीक है, ठीक है। हाँ लेकिन सरकार तो मिली जुली बनना चाहिए सेंट्रल के हिसाब से, जब हरियाणा में सेंट्रल में मनमोहन सिंह सरकार था, हरियाणा में बीजेपी का कांग्रेस का था, उधर बीजेपी का था तो इधर कांग्रेस था, उधर बीजेपी हो गई तो इधर कांग्रेस हो गया उल्टा, फिर मिलना कुछ नहीं, ठीक है, मिला जुला मतलब होना चाहिए, फिर फायदा मिलता, ठीक है। सो कहना मिले जुलिया जहाँ होना चाहिए, सो इधर भी कुछ एक सज्जन खड़े ने, बाबा की ना जी थोड़ा? दर्शन सिंह जी। दर्शन सिंह जी थोड़ा की ना जी? भाजी प्रदीप सिंह। सो थोड़ा की ना सर? परमजीत सिंह। सो पहले मैं थोड़े तो परमजीत सिंह जी शुरू करूँगा, की लगता है थोड़े रोपड़ हल्के लोगों ने लोगों का रुझान किधर नगा, की लगता है कि ऐतकी रोपड़ हल्के कि उम्मीदवार जरा मोहरी बन के सामने आ सकता, तेरी जिम्मेदारी सामभ सकता, क्योंकि वादे हर किसी ने किए हैं चोणों तो पहला, वोटा पैन तो पहला हर एक उम्मीदवार थोड़े तक कितना कितने पहुँच भी रख्या होएगा, पहुँचा भी होएगा, वादे भी किए हो, गरंटियां भी दी गई ने, कितना देखते? देखो जी इस टाइम तो लगता है कि कांग्रेस के अच्छे चांस है कि रोपड़ चो अच्छी वोट पई आ, पर आप आदमी का मुकाबला कांटे की टक्कर हैगी दोवां दी, सीधी टक्कर है। हाँ जी सीधी टक्कर है। तो की लगता फिर ऐतकी, क्योंकि देखो कितने ना कितने हर इंसान कोई भी इंसान होवे अपने हक का इस्तेमाल जमहूरी हक का इस्तेमाल बड़े उम्मीद ना करता। हाँ जी उम्मीद ना करते जी, वैसे कांग्रेस वाले ने पहुँच ज़्यादा करी है, थोड़ा आप पड़े इन्हें किसी को मिले नहीं आते ढिले रह के, ठीक है जी। सो हाँ जी सर थोड़ा की कहना इस मामले में? आम पार्टी का ही चांस है, आम आदमी पार्टी का चांस है, क्योंकि एक तुसी किस तरीके कह सकते हो की देख के लगता, क्योंकि लोगों ना शायद तुसी विचरते होवोगे इन्हां नूं देख लिया, नवी पार्टी देखना चाहते हैं लोग। सही तो लगता है कि नवी पार्टी ना बदला आजूगा? कुछ नहीं करेंगे, बदल देंगे अगर दोबारे लोग गलत है। अच्छा, मौका दे रहे हैं उन्होंने, करेंगे नहीं करेंगे बदल देंगे लोग, तो तुम लगता कि बदलना इन्ना सौखा, क्योंकि विरोधियां तो बहुत कुछ कहती हैं, फिर विरोधी कहें जो उधरों आ गई तो दिल्ली सरकार चलूगी, जनता का बख्श दे किसी को, एक किसी नहीं बनती बदल दी है। हाँ तो बसेरा पैसे नाल भी हरेक चीज़ कोशिश करते हैं, पर जनता बदल दी है, जनता बदल दी है, ठीक है। सो हाँ जी सर थोड़ा की लगता है जी? हल्के तो बाहर दें कि हल्के तो तुम? मैं खमंड ते बसी पठाना हल्के च। बसी पठाना हल्के, चलो मैं तुहाडा पंजाब दी गल करना, तुहानू की लगता कि पंजाब किधर किधर दा रुझान हैगा, पंजाब दे लोकां दा की रुझान कहिंदा, पंजाब दे लोक की कहिंदे ने कि किहनू मेन सरताज बनाउणा सरताज पा के बिठाउणा चाहुंदे ने? की कह सकदे आ जी, यानी कि जिहड़ी आपां नैट ते देखदे आ, यानी कि टीवी ते देखदे आ, जिहड़े भी जिद्दां तुसीं सानूं पुछ रहे आ, इदां तां इस इहनूं तां देख के लगदा वी आम आदमी पार्टी दी सरकार बणूगी, इहनूं देख के लगदा, इह देख के लगदा। पर जे तुहाडा दिल की कहिंदा जी? दिल मेरा जिहड़ा कुछ असीं अपने पिंड दे हिसाब नाल कहिंदे आ, हां इवें असीं पिंड दे हिसाब नाल कहिंदे आ, बंदा
ਕੈਮਰੇ ਮੂਹਰੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਬੋਲਦਾ ਜਦ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਏਦਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕੈਮਰੇ ਮੂਹਰੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਵੋਟ ਪਾ ਲੈ ਕੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਪਾਰਟੀ ਮੂਹਰੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਬੋਲਦੇ ਸੁਣੇ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਜਿੱਦਣ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ ਦੂਏ ਤੇ ਪੋਲਿੰਗ ਜੱਟ ਬਣੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ हां हां ਪੋਲਿੰਗ ਜੱਟ ਬਣੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ ਪਰ ਕੀ ਸੋਚਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਵੋਟ ਪਾ ਰਿਹਾ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਨਤੀਜੇ ਆਉਣ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਇਹ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਹਰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਆਵੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਅਜਿਹਾ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਕਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੱਲ ਕੱਢਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹੁਣ ਗਾਜਾਂ ਡਿੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਸੁਣਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਭਾਖੜਾ ਬਿਆਸ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਬੋਰਡ ਆ ਉਹ 'ਚੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਆ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹੁਣ ਅੰਦੋਲਨ ਹੋਣ ਦੀ ਵੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਹਵਸ ਤਾਂ ਕੁਝ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਪਾਸਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਅਭਿਆਸ ਪ੍ਰਬੰਧਕੀ ਬੋਰਡ 'ਚੋਂ ਕੱਢਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਤਾਂ 1,00,000 ਥੋੜ੍ਹੋ ਕੱਢਤਾ ਵੀ ਅੱਜੇ ਕੱਢਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਲੈਨਿੰਗ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਦੀ ਚੱਲਦੀ ਹੋਣੀ ਆ ਜਦ ਆਪਣੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸੀਗੀ ਜਾਂ ਹੁਣ ਕਾਂਗਰਸ ਆ ਜੇ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਗੌਰ ਕਰਦੀ ਇਹ ਹਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਚੱਕ ਸਕਦੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਚੱਕੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਸੋ ਮੁੱਢਲੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿਹੜੀ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਆਉਂਦੀ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਬ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਔਰ ਹੈਲਥ ਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਸਭ ਬਹੁਤਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਵਲ ਹਸਪੀਟਲ 'ਚ ਦਵਾਈ ਲੈਣ ਚਲੇ ਜਾਓ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਲਾਈਨਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਪਰਚੀਆਂ ਲਵਾਉਣ ਪਰਚੀਆਂ ਚੱਲ ਕੇ ਜਦ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਵੀ ਲੈਣ ਆ ਜਾਨੂੰ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਕਦੇ ਫੋਨ ਸੁਣਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਦੇ ਚਾਹ ਪੀਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ 2 ਵੱਜ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਓ ਘਰ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਮਤਲਬ ਸਹੂਲਤਾਂ ਸਿਹਤ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਢਿੱਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੋੜੀ ਮੁੱਟੀ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਢਿੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਂਝੀ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਐਤਕੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਇਦਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਵੀ ਜੇਤੂ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਸੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਬਾਕੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ ਅਗਲੇ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸੈੱਟ ਕਰਿਆ ਜਾਵੇ ਬੱਚੇ ਨਸ਼ੇ ਕਰਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਉੱਧਰੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤੁਸੀਂ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਅਕਸਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੇ ਹੋਰ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨੇ ਜੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕੀ ਜਵਾਬ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਪੱਲਾ ਚੜਾ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਡਿਗਰੀ ਕਰੇ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤਾਂ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬੀਐਡ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਐਮਬੀਬੀਐਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਤਾਂ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੈ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਇਦ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਵੀ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਾਂ ਜਿਨ ਜਿਹੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਹੀ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ 'ਚ ਹੁਨਰ ਹੁੰਦਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਅਤੇ ਕਿਸੇ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੁੰਦੀ ਉਹ 'ਚ ਹੁਨਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਘੱਟ ਪੈਸੇ ਲਾ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵੇਚ ਕੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਇਹ ਵੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਸੋਚਣ ਜੋ ਕਾਰਨ ਹੈ ਹਾਂ ਮਗਰ ਪੈਸਾ ਜ਼ਮੀਨ ਵੇਚ ਕੇ ਲਾ ਲੈਂਦਾ ਅਗਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿਓ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸੈੱਟ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਕੈਨੇਡਾ ਭੇਜ ਦਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਪੜੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਨਰ ਹੈਗਣ ਬਾਹਰ ਭੇਜ ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਭੇਜ ਦੋ ਫਿਰ ਇਹੀ ਹਾਲ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਰੇ ਵੀ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨੀ ਉੱਥੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਬਣਦਾ ਉਰੇ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਉੱਥੇ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਸੇ ਇੱਕ ਦਾ 50 ਹੋ ਗਏ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦਾ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਠੀਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋ ਇੱਧਰ ਵੀ ਇੱਕ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੋ ਭਾਈ ਕੀ ਨਾਂ ਜੀ ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਆ ਜੀ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਰੋਪੜ ਹਲਕੇ ਦੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਐਤਕੀ ਵੋਟਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰੁਝਾਨ ਬੜੇ ਮਿਕਸ ਜਿਹੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਲੋਕ ਕਿਸੇ ਲੈ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੋਕ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਾਜੀ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁਆਇਨ ਦੇ ਨਾਂ ਦੱਸ ਲੈਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੀ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਕਿਆ ਕਰਨੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕੋਈ ਟਿੱਪਣੀ ਨਹੀਂ ਖਾਸ ਟਿੱਪਣੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕੋਈ ਟਿੱਪਣੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁੱਸਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਇੰਨਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜੀ ਐਤਕੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਨਫਰਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਵੋਟਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇੱਕ ਤਰਫਾ ਚੀਜ਼ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਪਤਾ ਕਿਆ
वह अकाली दल ने सोना काम करे जी हूँ इन्होंने भी करे जी कांग्रेस ने आप क्या जी नवी सरकार वो पर क्या कह सकते जी नहीं कि काम करना चाहिए थोड़े हिसाब में कोई भी नवी सरकार आवे सर सब तो बड़ी गल तो लोग बेरोजगार बच्चे बहुत फिरते जी सब बेरोजगारी इन्नी होगी ना जी न्याणे 8-8 हज़ार न लगे पे जी 20-20 साल हो गए कोई बंदे कच्चे फिरते जी जे कहते न्याणे पंजाब के काम नहीं कर रहे कम बेचारे क्या करे 20-20 साल हो गए 25-25 साल हो गए काम करते कोई नौकरी कच्चे तो कच्चे फिरते जी वो ये सब तो बड़ी गलत है ये जी जो साढ़े जोड़े बच्चे आ उन्हें नौकरी सरकारी मिलनी चाहिए ना कि ठेकेदारी सरकार कहती कि हर किसी सरकारी नौकरी तो नहीं दी जा सकती फिर उसका की हल है सब पता क्या गल है जी जे न्याणे पढ़े लिखे ने पढ़ पढ़ के उन्होंने सरकारी नौकरी ने कुछ पक्की जोड़े पैसे मिलते पेमेंट तो ठीक मिलनी चाहिए है जी जो हम मुलाजिम 8 हज़ार क्या खाऊंगा जी 8 हज़ार देखो बिल भी आ पानी भी आ सारा कुछ खर्चा जी इस करके तनखा जी तनखा तो बता होर तनखा तो बदनी चाहिए है जी मतलब तनखा जी इन्नी होनी चाहिए किसी जेब में तंगी ना हो तंगी ना हो जी ठीक है जी बहुत बहुत धन्यवाद सर सो अगे चलते हैं होर भी लोग इतने खड़े ने असं होर भी लोगों गलबात करने की कोशिश कर रहे थे दस दिए कि रोपड़ हल्के सो इतने एक सर खड़े ने सत श्रीकाल सर की हाल चाल जी सत श्रीकाल जी की ना जी अपना सर बिक्रमजीत सिंह सो बिक्रमजीत सिंह जी की लगता है थोड़े हिसाब से जो मैं रोपड़ हल्के की गल करा तो ऐतकी रोपड़ हल्के लोगों का रुझान किधर नू गया हो सकता क्योंकि हर उम्मीदवार ने वादे किए हैं हर उम्मीदवार ने गरंटियां दी ने हर उम्मीदवार ने वे वे दावे भी किए हैं कि असी आह कराता जो मौजूदा ने मौजूदा जे है उन्होंने दावे किए हैं कराता तो जो आने वाले है उन्होंने वादे किए हैं कि आप करावे सो की लगता कि ऐतकी रुझान किधर नू गया रोपड़ हल्के का किसी के मन की की कह सकते हैं जी ये तो हूँ लोगों के रुझान तो है कि उन्होंने किसान वोट पाई है तो ओवरऑल इस बार यह कि लोगों के जिमें पहला एक वेव चलती सी ये पार्टी अगे चल रही है जी। पर इस बार लोग साइलेंट सी उन्होंने जो मनती सी वो जागर नहीं किया कि हाँ चाहे ओवरऑल घूमते रहे किसी नाल भी पर वोट जी अपने अधिकार जोड़ा है उन्होंने मतलब निजी तौर पर होकर जोड़ा है मतलब ऐसे कि मन की बात सिर्फ सुना ही नहीं देती किसी को 10 नु पता लगेगा जी कि किनु नुमाइंदा दंदी हैगी है किनु अपना जिम्मेदारी सौंपदी हैगी है फिर की लगता जे कोई भी मैं कहना कोई भी उम्मीदवार चलो जितना मैं पंजाब की गल करा तुहानू की लगता कि पंजाब दे अजिहे किहड़े मुद्दे है जिन्हां दे पहल दे आधार उत्ते हमेशा काम करना बेहद जरूरी है ते क्यों देखो सर बेसिक जिहड़ी आम पब्लिक लई नेसेसिटी हैगी है वह एजुकेशन हैल्थ और इंप्लॉयमेंट तीनों चीज़ा है जिड़िया बहुत ज़्यादा जरूरी है हर आम नागरिक के लिए क्योंकि ये चीज़ा जीडिया अगर ये चीज़ा हो जाए है तो बाकी समस्यावान अपने आप दूर हो जाए है एक इंसान लिए अगर बच्चे एजुकेशन मिल जाती है वो और हेल्थ प्रति क्योंकि अज बीमारियां बढ़ रही है तो वह बहुत ज़्यादा व्डा खर्चा है तो अगर सरकार ही पहल करती हैगी कोई कोई इस तरह का सिस्टम बना दी है कि आम बंदा भी मान लो बीमारी पक्षों जोड़ा ना मरे मतलब ट्रीटमेंट के पक्षों ना मरे तो तीसरा इंप्लॉयमेंट है अगर इंप्लॉयमेंट मिल जाएगा तो नैचुरली सारिया समस्या का हल हो जाएगा कितना कितने तीनों चीज़ें इंटर रिलेटेड भी ने क्योंकि पढ़ाई चार्ज ना होगी तो इंप्लॉयमेंट मिलेगी इंप्लॉयमेंट मिलेगी बंदा इलाज भी सही करा पाएगा सही होएगी तो अपने आप इंप्लॉयमेंट तो सोर्सिज जो सरकार ने बनाने हैगे कि किस तरीके चाहे गवर्नमेंट है चाहे प्राइवेट है कि लोगों को रुजगार जिम्मे हम चाइना है चाइना ने इंप्लॉयमेंट के उन्होंने चाहे सरकारी नौकरी नहीं दी पर प्राइवेट के तौर पर इन्होंने हर बंदा जोड़ा उन्होंने काम से लग्या हो अगर इतने भी वो चीज़ हो जाती हैगी है तो की लगता है कि एस एक्चुअल लूप होल कितने हैगा कितने घाट रह जाती है कितने फिर ये भी कहा जाता कि साढ़े नौजवानों घाट है जो पढ़ते नहीं या फिर पढ़ना चाहते उन्होंने पढ़ाई चाहना नहीं मिलती जो चाहना पढ़ लेंगे फिर नौकरी चाहिए नहीं मिलती नहीं सर ये नहीं कह सकते टैलेंट बहुत हैगा अपने इंडिया च भी पंजाब च भी पर टैलेंट यूज़ नहीं हो रहा वो बाहर जाके लोग यूज़ कर रहे हैं बाहर जिन्नी भी व्डिया जो फर्म्स है उ पंजाब तो जाके लोग इंडिया तो जाके जिहड़े जॉब्स करते हैं तो अगर वो इत्थे मौके मिलन ना तो इत्थे करनगे बाहर क्यों जाएंगे तो वो कितने ना कितने प्रोवाइड नहीं करवा पा रहे सरकार जिहड़े मौके अगर वो मौके मिलनगे तो नैचुरली बंदे इत्थे जॉब करनगे ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद बिक्रमजीत सिंह जी सो ये ना रोपड़ के लोग रोपड़ के लोगों का की कुछ कहना थानू आपां सुना रहे हैं रोपड़ के लोगों नाल गलबात कर रहे हैं जानने की कोशिश कर रहे हैं सो लोगों ना गल करके कितने कितने सानू जरूर पता लगता है कि लोग असल चाहते की ने किहड़ा उम्मीदवार चाहते ने जिहड़ा भी उम्मीदवार आवे उहदे तो की चाहते ने किहड़ियां मुसीबतां ने जिहड़े एक हल्के दे लोग रोज़ फेस करते ने रोज़ उन्हां दा सामना करते ने सो उन्हां मुसीबतां नू असीं जानने की कोशिश कर रहे हां उन्हां मुसीबतां नू देखण की
परखण की कोशिश कर रहे कि किहड़ा उम्मीदवार अजिहा हो सकता है जो उन्होंने मुसीबत का हल कर सकता है जो इत्थे दे लोगों को लगता आपां ओह भी जानने की कोशिश कर रहे हैं। अगे चलते हैं लोगों नाल गलबात करते हैं रोपड़ हल्के से। सो बाबा जी तैनूं की लगता है, पहले अपना नाम दसो, नाम की तुहाड़ा? गुरप्रीत सिंह। गुरप्रीत सिंह जी की लगता है कि रोपड़ हल्के के लोगों ने किहदा साथ दिता होगा, क्योंकि 20 फरवरी नूं वोटां पै चुकिया हुई हैं। हर इंसान कहते हैं कि तुम दुकानदार बंदे हो, तुहाडे नाल पता नहीं किन्ने लोग आ गए, तुहानूं रोज़ मिलते होणगे, तुहाडा रोज़ राबता हुंदा होगा, कोई अपने दिल की गल भी सांझी करता होगा यार मैं तां इहनूं वोट पाई, मैं तां उहनूं वोट पाई। सो की लगता है कि रुझान किधर नूं गया? इत्थे दा इस नाल जिहदे नाल वी अज तक गल करदे आ उह इह कहिंदा कि झाड़ू आना चाहिए, झाड़ू आना चाहिए, क्योंकि मिली ज़्यादातर तो झाड़ू दी आवाज़ आउंदी। दूजे नंबर ते कांग्रेस, तीजे नंबर ते अकाली। अच्छा, मतलब तुसीं नंबर भी लाते हुए हैं। फिर की लगता तुहाडे हिसाब नाल, जे मैं गल करां रोपड़ हल्के की, खास करके तुहाडे इस हल्के की बहुत सारी दिक्कतां भी होणगियां, बहुत सारी चीज़ां जिहड़ियां हाले तक सॉल्व शायद नहीं होणगियां, होईयां होणगियां, तो किहड़ियां अजिहियां चीज़ां ने जिन्हां नूं पहल दे आधार ते सॉल्व करना बेहद जरूरी है? तो पहल तो सब तो पहली है कि सब सड़कां टुट्टियां वज्जियां, दूजी इत्थे नौकरी किसे नूं मिलदी नहीं। मैं भी खुद प्राइवेट नौकरी करके आया, मैं हुण पिछले साल इत्थे आया दुकान ते, नहीं तां मैं सर तुहाडे स्वराज मंत्र ठेकेदार कोल जॉब करदा रहा, जॉब नहीं मिलदी नहीं। दूजी गल इत्थे कोई होस्पिटल चाहिदा नहीं है जिस ते प्रॉब्लम हैगी, मतलब बेरोजगारी ते सेहत सहूलत सब कुछ कुछ नहीं है इत्थे, कोई नहीं इत्थे सहणदा किसे नूं। ये फिर मतलब ये जिहड़ी दिक्कत है अज दी नहीं, काफ़ी पुरानी है, है शुरू तो चली आ रही, ता ही तो अभी चाहते कि नवी पार्टी आए, कुछ हो सकता वो कर सके कुछ। की लगता क्योंकि जो पुरानिया की, चलो मैं गल करना एक छोटा जहा एक अंदाजा लेना थोड़े को, जो पुरानिया की गल करे कि लोगों ने उन्होंने दसिया नहीं क्या प्रॉब्लम्स है? दसते हैं जी, कोई इतने आते जेब भर के अपनी चले जाते हैं। तो की गरंटी है जो नवा जेब ना भर? देखो एक बार पार्टी नवी तो चांस देना चाहिए, हो सकता नवी पार्टी कुछ आगे कर दिखावे अपने दोबारा आने वास्ते। उन्हें एको गल कही है अगली बार मन, जो इस बार ना कुछ किया अगली बार ना बुलायो, तो अभी चाहते हैं कि वो पार्टी जरूर आवे, मतलब भरोसा है, पूरा भरोसा जी। ठीक है, बहुत धन्यवाद जी। सो अगे चलते हैं, इधर होर एक दुकानदार साहबान साढ़े नाल मौजूद ने। नमस्कार सर, की हाल चाल जी? ठीक है भाई। की लगता जी है कि फिर तुहाडे रोपड़ हल्के का हाल किधर नूं जा रहा है, की लोग कहिंदे ने? दुकानदार बंदे हो तुसीं, मेरे ख्याल तुसीं जवाकां नाल भी ज़्यादा मिलते होवोगे, तुहाडे मापिआं नाल भी मिलते होवोगे। हाँ जी, की लगता फिर लोगों ने किहदा साथ दित्ता होना ऐतकी रोपड़ 'च? देश चली जाता सब साथ जाई जाता ही, एक दूसरे दा होर क्या। कि पार्टी का साथ दिता होगा वोटों के बीच? गलबात करते हैं। सो नमस्कार सर, की हाल चाल जी अपना? की लगता जी अगे तुहाडे रोपड़ हल्के चो किधर नूं रुझान जा रहा है, लोग किधर नूं वोटां पावोगे, वेले होए ने, की समझदे हो? इस टाइम दा झाड़ू ही ज्यादा जोर लग रहा है जी, इस टाइम झाड़ू ज्यादा जोर लग रहा है, क्यों कहते ना? एक तीन पार्टियां है, एक पार्टी जिदा हूँ कहता आप शाही भंडार का समोसा खा लिया, एक अपने कहते नटराल का समोसा खा लिया, हम कहते एक बार रूलिए तो खा के देखिए यार क्या कहती पार्टी है, कि टेस्ट लगता या नहीं, जा अग्नि फिर उही है, बखरे बखरे समोसे खा के देखना चाहते लोग। हाँ, बखरे बखरे समोसे खा के देखना चाहते हैं कि इस बार दे समोसा वजिए निकलूगा या नहीं निकलेगा, कि चटनी तिखी कि मिठी है, तिखी तो मिठी, सही गल है। हाँ जी, यही गल। तो की लगता फिर कि जे मैं गल करा कोई भी जिहड़ा कोई भी उम्मीदवार आउंदा या कोई भी सरकार बनाउंदा, किहड़े मुद्दे अजिहे ने जिहड़े कि पहल दे आधार ते रोपड़ च रखणे रखे जाणे चाहीदे ने, ते उहनां दा हल जिहड़ा है रोपड़ दी जनता चाहुंदी है कि उहदा मिले? सर मेरे हिसाब नाल तां मिलना चाहिए कांग्रेस पार्टी नूं। नहीं नहीं, हल किहड़े मुद्दे अजिहे किहड़े ने? इही आ बस, मेन रोड रूड वगैरह ही हुंदी आ, कि रोड होवे, महल मुहल्ले की इसको हो, जिदा हूँ बिजली बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, सिलेंडर का रेट बढ़ रहे हैं, ये चीज़ें तो मुद्दे खड़े होने चाहिए हैं, क्योंकि आज कमर्शियल सिलेंडर का भी रेट बढ़ गया। हाँ, बहुत ज़्यादा रेट बढ़ गया, पेट्रोल का रेट बढ़ रहा है जी, हरेक चीज़ का रेट बढ़ रहा है जी, कितने क्या करेंगे लोग जी, लोग पेट्रोल पेट्रोल वास्ते पैसे लाने या बच्चे की फीसा जमा करा क्या करेंगे, खर्चे कर हरेक बंद ने लोन लेता हों क्या करेंगे बंद, मतलब मुढ़लिया जी सहूलत ने चाहिए ने। बस मूल से सुता चाहिए। धन्यवाद। सो लोगों का देखो रुझान की कहता है, लोग की कहें, लोग कहें कि जो मुढ़लिया सहूलत ने, जो मेन सहूलत ने, जिहड़ियां असल रोज़मर्रा दहूलत ने, उसके लोगों को कितना कितने घाट चाहिए, क्योंकि महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है। सो इतने एक भाजी बैठे ने, भाजी ने गलबात कर लें। सर की हाल है जी? सत श्रीकाल। सत श्रीकाल जी। की नाम जी अपना? दिलप्रीत। दिलप्रीत जी, की लगता फिर कि तुहाडे रोपड़ हल्के चो किन्ने दिल जितया होगा? देखो जी, इसका कुछ कहना बड़ा मुश्किल जहा काम है, इस बार तो बहुत ज़्यादा करारी टक्कर जी चल रही है, बाकी जो होएगा कन्फर्म एक कुछ कह नहीं सकते, देखने यही लग रहा है भी जो भी होएगा वो टाइम विल टेल वाला काम है।
टाइम मिल जाने वाला काम, क्योंकि 10 तारीख में भी ज़्यादा समय तो रह नहीं गया है ना, कुछ घट समय रह गया, पर फिर भी तुम दुकानदार बंदे हो, तुहाड़े को मोबाइल मोबाइल का काम है, मेरे ख्याल मोबाइल का अजकल हर कहीं खराब होया हुआ, लोग तुहाड़े को मिलते भी तुहानू बहुत होने हैं, सो की लगता लोग तुहाड़े नाल की विचार साझे करते अपने? सारे इस टाइम इसी विच ने भी टाइम मिल डाले वाला काम हो रहा, क्योंकि हर बारी तकरीबन यही होंगे भी कोई ना कोई दिख जाता भी ये बंदा उठेगा जा ये बंदा उठेगा, पर ऐतकी बहुत समीकरण बहुत बिगड़े ने, ऐतकी कुछ नहीं आप कह सकते हैं भी यह बंदा जित जाओ वह बंदा जित जाओ, असं जो करके सानू पता पर असं किसी का दस नहीं सकते भी यह बंदा जित सकता है, कुछ नहीं कह सकते, तीनों पार्टियां चारों पार्टी जिन्हें भी मेन है ने सारे बड़े बड़े थान पर प्रॉपर चलिया ने, मतलब कहने का भाव है कि कितना कितने हर अज की डेट साइलेंट होकर काम कर रहे इस टाइम असं किसी के बारे कुछ सब साइलेंट होकर काम कर गए ने अपना, हूँ टाइम विल टेल वाला काम इस तरह के 10 तरीक रिजल्ट जो आएगा उ असली होएगा, साढ़े कहने नाल जां तुहाडे इस करन नाल कुछ नहीं पता चल सकता, कोई कुछ नहीं कह सकता। तुहाडे कोल वाधू उम्मीदवार आए होणगे, जिहड़े मौजूदा ने वह भी आए होणगे, जिहड़े आने वाले वह भी आए होणगे, मौजूदा ते आने वालेयां दे वादियां च ते मौजूदा दे दावियां च की फर्क देखदे? देखो ये सारे इक्को ने, कोई वध नहीं है तो कोई घट नहीं है, टाइम विल टेल वाला काम इस तरह हो जाता ना, हूँ जिदा सानू किसी किसी का कह सकते भी इन्हें चंगा कर रहा है जितूगा जी, मौजूदा मौजूदा तो शुरू कर दिया, मौजूदा मौजूदा बारे की कहना चाहोगे? मौजूदा एम एल ए बारे की कही हूँ तुहाडे सामने ही सदोवा साहब मौजूदा ने, तुहानू पता ही है, तो अज तक अभी देखे नहीं जज नाल उह, हूँ की कह सकते हैं, हाँ नवें की आके कर जाएंगे सानू पता नहीं है, की पता ये माड़े से तो चंगे आ जाए, जे चंगे हो माड़े से कुछ कह नहीं सकते, पर टाइम भी दसूगा ना जब बनेंगे, अजे तो कुछ नहीं कह सकते। कि ऐसी मेन प्रॉब्लम है रोपड़ की जी हर रोपड़ का वासी चाहता कि वह छेती छेती हल होता छेती छेती मुसीबत हल कढ़ के लोगों कितने ना कि रिलैक्स किया जाए सहूलत दी जाए? सब तो वड्डी हालत सामने भीड़ है, रोपड़ के बाज़ारों की बुरी हालत है, भीड़ ने सत्यानाश करे कोई इतने सिस्टम है नहीं, जिमें जो मर्जी जिते मर्जी खड़ा कर रहा जो मर्जी कर रहा कोई कोई पूछने वाला नहीं कोई कुछ कह वाला नहीं है, बस प्रशासनिक जिड़ी चीज़ा ने उन थोड़ी सू लगता है भी हाँ भी प्रोपर होनी चाहिए जोड़ी इतने नहीं है, तुम मास्क किसी ने देख पा रहे जिमें तुम बाहरले जाओगे शहर में तो मास्क दिखेंगे, दिल्ली चल जाओ तो मास्क दिखना, तो पंजाब बिल्कुल मास्क नहीं दिख रहा, वह कारण यही है ना भी कोई इतने प्रशासनिक कुछ है ही नहीं, क्योंकि जहाँ डंडा चढ़ेगा फिर मास्क आएगा, अदरवाइज डंडे बगैर कोई मास्क नहीं पा रहा, कोई कह नहीं रहा कोई पा नहीं रहा, उ चीज़ा ने मतलब प्रशासनिक इतने सिस्टम थोड़े जे लो ने वो चीज़ा सही हो जाए, बस वही चाहते हैं सारे प्रशासनिक जो रूल्स को अपना बनाने की आ उन्होंने लागू करने की जो ताकत है वह कितना कितने ढिली है, ढिली है बहुत ज़्यादा, ठीक है खासकर इतने बहुत बहुत धन्यवाद दिलप्रीत जी। सो अगे चलते हैं, अगे भी होर लोगों गलबात करा, जानने की कोशिश करा, देखा कि की लोग कहना चाहते हैं लोगों का सामना की लगता। सो भाजी एक मिनट, की ना जी अपना? दुपिंदर सिंह जी। सो सिंह साहब की लगता है थोड़े रोपड़ हल्के की, मगर रोपड़ तो हो तुम? हाँ जी हाँ जी। की लगता फिर रोपड़ जो है कि लोगों ने किदा साथ दिता होएगा तो क्यों दिता होएगा? ये मतलब वोटों के शायद आम आदमी पार्टी का ज्यादा लगता, आम आदमी पार्टी का इधर आ जाओ माड़ा जहा आप राह लंघन दी, सो क्यों आम आदमी पार्टी का क्यों साथ दिता होगा की कारण लगता? ये तो सर पता नहीं, वैसे कल कल की जमानत तो सुनने चाह रहे हैं कि ऐसी में मतलब आम आदमी पार्टी की सरकार बननी चाहिए, तो थोड़े हिसाब में की लगता जो मैं मन की गल मना सर हूँ क्या कह सकते ये तो आने वाले समय दसोंगे 10 तरीक में पता लगेगा, ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद जी। सो अगे चलते हैं लोगों का गलबात करते हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं लोगों का रुझान की कहता है, लोग की कहते हैं, लोग किनू चाहते हैं, किहड़ा उम्मीदवार चाहते हैं। सो इधर भी एक दुकानदार साहब बैठे ने गलबात कर रहे हैं, नमस्कार सर की हाल चाल जी? हाँ जी की ना जी अपना? मेरा सतपाल है जी। सतपाल साहब की समझते हो जे मैं थोड़े इतने रोपड़ की गल करा, रोपड़ के हिसाब नाल ऐतकी लोगों ने किहदा साथ दिता होएगा? भाजी कुछ नहीं दस सकते जी, ये बारे कुछ नहीं कह सकते, हूँ आने वाली 10 तरीक तो बाद ही पता लगेगा, क्योंकि 10 तरीक समा भी ज़्यादा नहीं रह गया, आप इस करके अंदाजा लैन की कोशिश कर रहे हैं। नहीं चलो नहीं नहीं अभी दस सकते, तो कहना मुश्किल है जी, क्योंकि तुम दुकानदार हो, बहुत सारे लोग तुहाडे को आते भी होणगे, तुहाडे नाल गल भी करते होणगे, तुहाडे तो राय भी लेंदे होणगे, लईयां भी होणगियां। बिल्कुल जी बिल्कुल। हाँ जी सर की नाम जी अपना? प्रवीण कुमार। सो प्रवीण कुमार जी की लगता है कि ऐतकी रोपड़ हल्के दे विचों ਕਿਹੜਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਅਜਿਹਾ ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਿਆਰ ਦਿੱਤਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ, ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ? ਇਹ ਢਿੱਲੋ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਦਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਢਿੱਲੋ, ਢਿੱਲੋ ਦਾ ਕਿਉਂ ਕਾਰਨ? ਰੋਪੜ 'ਚ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਦਾ, ਹੁਣ ਬਾਹਰ ਦਾ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਰੋਪੜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਲੇ। ਰੱਛ ਸੀਗਾ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਿਆ ਸੀ, ਰੱਛ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਿਆ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਦਾ ਰੱਛ ਵੀ ਸੀਗਾ, ਬਰਾਬਰ ਹੀ ਆ ਦੋਨੇ, ਦੇਖੋ ਕੰਡੇ ਦੀ ਟੱਕਰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਕੰਡੇ ਦੀ ਟੱਕਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਅਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਨਾਂ ਜੀ? ਸ਼ਾਮ ਕੁਮਾਰ ਜੀ। ਸ਼ਾਮ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਿ ਐਤਕੀ ਰੋਪੜ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਹੋਇਆ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰੁਝਾਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਬਹੁਤ ਅੱਛੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਦੇਣ ਹੋਈਆਂ,
कोई झगड़ा नहीं, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होया। बाकी पार्टियां तीन का मुकाबला है, आम पार्टी होगी, ढिलो साहब हो गए पंचायती, इधरों तकड़ी दे चमा साहब, तिना मुकाबला है। बाकी देखो क्या होता है, जोर तिना का से की लगता है। तो मुकाबला तुम कह रहे हो करड़ा मुकाबला है, तुम्हें की लगता है कि पलड़ा भारी हो सकता है, तो क्यों पलड़ा भारी हो सकता है? अपने ढिलो साहब का इन्होंने शहर के अपने बेले वाले है संजय जी, उन्होंने बड़ा सहयोग दिता है, बहुत नाल इस करके। तो की लगता है कि जे कोई भी मैं कहना पार्टी आती है, कि अजि चीज़ है, कि अजिहा मुद्दा है जिद ते हर पार्टी नू, मैं रोपड़ की गल करते काम करना चाहिए, जिहड़ी पार्टी यही काम तुहानू करना चाहिए जी, चाहे आम आदमी पार्टी आ जाए, चिमा साहब आ जाए, चाहे आ जाए ढिलो साहब, काम तो करना ही पेगा। नहीं, केड़ा काम एदा है जिहड़ा पहल दे आधार ते करना चाहिए, और रोपड़ का हर इंसान चाहता कि वह काम होवे। मेन तो साडा पुल है जी, जिहदा कारोबार ठप्प होया पिआ साडा सारा, क्योंकि पुल इन्होंने बंद करता, पुल करके बाजार च कोई पार्किंग नहीं, कार लगती कुछ नहीं आता, गाहक आते नहीं सर, इसलिए चाहते पहले पुल ठीक होना चाहिए। स्टेशन के सामने वाला पुल की गल कर रहे हो? दूसरा बस स्टैंड के सामने, बस स्टैंड के सामने वाला, हाँ जी, बाजार का सारे कारोबार खत्म होया ये करके मेन। ठीक है, सो जो मेन पुल जी तुम कह रहे हो कि यह हल होना चाहिए, सो थोड़े हिसाब से की ना जी थोड़ा? सतपाल जी। सो सतपाल जी, थोड़े हिसाब से की लगता है कि रोपड़ के लोगों ने किहदा साथ दिता होगा? रोपड़ देखो जी साथ जी, इदा जी 10 सेकंड रिजल्ट आना ये पता लगा जी कि है जी, जोर तो बराबर है जी, झाड़ू का अपना अपना कांग्रेस पार्टी का कट्ठे जोर है जी। ठीक है जी, बाकी 10 सेकंड आ जाएगा पता। लोग अक्सर कहते कहते कि बोलते कुछ होर है, करते कुछ होर है, हुंदा कुछ होर है, निकलता कुछ होर है, सो इहनूं तुसीं किदां किन्ना क मान रहे हो ऐतकी चोणां च, किन्ना क इह वालीआं चोणां च खास करके किन्ना क देखण नूं मिलिया? देखो जी हुण लगू पता, कहिंदे कहिंदे बाकी तां जिस टाइम समां बीत जांदा हैगा उस टाइम जुत्तियां घस जांदियां, बाकी हुण समां आऊगा देखो वी किहड़ी सरकार आउंदी हैगी है, इह है बस। बाकी इह कहिंदे वी चलो रोपड़ दे विच इंडस्ट्री जरूरी है, वी सरकार किहड़ी मर्जी आवे इंडस्ट्री जरूरी है, इंडस्ट्री जरूरी है तुहाडे सामने। किस तरीके की इंडस्ट्री की तुसी भाल करते हो, की चाहते हो कि कहड़ी इंडस्ट्री जिहड़ी रोपड़ चाहनी चाहीदी है? कोई भी होवे कारोबार चलना चाहीदा, कारोबार चलूंगा शहर दा तरक्की होगी, मतलब तुहाडे सामने कि इंडस्ट्री कोई इत्थे आनी चाहीदी है। हाँ जी हाँ जी, जरूरी है, जरूरी है। हाँ जी, ते होर कोई इदां दी जिहड़ी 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 तुसी चाहते हो कि हल होवे, कोई मुसीबत है जिही जो कि रोपड़ के लोगों की इस वेले सब तो कहते ना कि एक होंगे ना कि एक गले दे आ गई हुण गल जी, महंगाई आ गई जी, सब तो ज़्यादा थोड़ी नहीं है, बहुत ज़्यादा महंगाई है, भी कि अभी कहने भी रेहड़ियाँ शहर बच्चे खड़ी भी एक जगह रेहड़ियाँ का मार्केट बनी जाए, अच्छी तकड़ी बनी जाए, अभी यही चाहते हैं भी बहुत धक्के खा ले, भी सानू 35 साल हो गए धक्के खाते, भी रेहड़ियाँ कोई अब तक किसी सरकार ने सुनवाई नहीं की, जी मर्जी सरकार आई पिछे ये सुनाई धक्के ही है मिले हैं, होर कुछ नहीं मिले, धक्का ही मिले। ठीक है, तो महंगाई की तुम कह रहे थे जी? ये महंगाई बारे कह रहे हैं, जितना सिलेंडर देख लो जी, कोई चीज़ देख लो, पेट्रोल देख लो, ये चीज़ा बहुत जुड़ी होनी चाहिए, कारोबार तो है नहीं, बिल्कुल ठप है पे ना, रेहड़ियाँ की कोई डे ना कोई गल ना अड्डा ना कुछ है ही नहीं है, ये होना बहुत जरूरी है। सर तुहाडे हिसाब नाल मतलब ये कि जी महंगाई है उत्ते जी नकेल कसनी की इस वे सब तो ज़्यादा जरूरत है? हाँ जी हाँ जी। ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सो इन्हों का कहना है कि महंगाई के उत्ते नकेल कसन की बहुत बेहद ज़्यादा लोड़ है, रोपड़ के लोग तुहानू पास सुनाए है कि किसकी उम्मीद रखते हैं, कि उम्मीदा रखते हैं, कि कहड़ी जिहड़ी भी सरकार आती है उस सरकार तो की उम्मीद रखते हैं, उस उम्मीदवार तो की उम्मीद रखने जो कि रोपड़ की जिम्मेदारी सांभेगा, इत्थे दा MLA बनेगा। सो इन्हें इसी रोपड़ के लोगों की आवाज़ तुहानू किहो जिहा लग्या सानू जरूर दसो, कमेंट करके सानू जरूर दसो। कैमरा पर्सन जसप्रीत दे नाल साइंदरुल्ला, स्काई न्यूज़ पंजाब, रोपड़।